असि सारे इंसान हाँ, मैं भी इंसान हाँ, तुम भी तुम कोई गले तुम कोई प्रवोक करूगा तो मूँह चो निकल ही आता है केड़े की गल मैनू ये दसो पूरे पंजाब दे विच कोई गाल नहीं कड़दा कड़दे ही है बट तुसी किसी बंदे दे पिछे ही पै जांदे हो हद तो कि अच्छा बाकी गल मैनू ये लगता है कि उन्हां दे पिछे इस करके लोग पै जांदे है भी वो साईं जी दे मत्था टेकन लई जांदे ने है ना भी गुरु सिख हो के मैनू एक गल दसो पंजाब दी जिहड़ी धरती है गुरुआं पीरां दी धरती मन्नी गई है सिगरटां पीती जांदियां ने उन्हां ने सुल्फे सिगरट पिछे नौजवान लगा ले अपनी मेरी गल सुनो किसी ने किसी ने मूँह च नहीं पाती सिगरेट किसी ने कुछ नहीं कहता ये तुसी अपने आप पे ध्यान दो तुसी कितनी क गुरु की बाणी मानते हो गुरु तेग बहादुर जी ने पंडितों वास्ते अपना सीस दे दिता सिगा वो हिंदू सिगे चंगे इंसानियत तो उत्ते कोई धर्म नहीं हुंदा जे तुसी चंगे इंसान नहीं हैगे तुसी किसी भी धर्म के काबिल नहीं हो वह गुरु ग्रंथ साहब सिखाती है तुसी कभी मुसलमाना का विरोध करना शुरू कर देंगे हो कभी तुसी हिंदुआ का विरोध आ लोकी आ जिहड़े पॉलिटिक्स करदे ने पॉलिटिशियन करदे ने लोकां नूं आपस दे विच कोई किसे तरीके दी यार ओह रब थोड़ा ने इंसान आ इंसान नूं प्रवोक करोगे तो मूँह चों निकलूगा ना तुसीं उहनूं रब ना ना मना दो ते इस करके गल्लां दे उत्ते मैनूं नहीं लगदा भी इन्ना ज़्यादा किसी दे पिछे पै जाणा चाहीदा जिन्हें सारी जिंदगी पंजाबी महा बोली वास्ते दे दित्ती ओह गाणियां वास्ते दे दित्ती ओहदे ओहदे खिलाफ तुसीं इन्ने वड्डे वड्डे मोर्चे ला लो दिस इज़ नॉट गुड और मैं ते इनफैक्ट बॉम्बे जाके भी पंजाबी ची गल करदी सीगी कि इहनूं पल्ले पवे ते ना पवे बिकॉज आई रिप्रजेंट पंजाब ठीक है एंड आई लव टू स्पीक पंजाबी तुसीं मंनदे हो कि हिंदी मासी भाषा साडी ਵੇਖੋ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਮਾਸੀ ਕੌਣ ਆ ਭੂਆ ਕੌਣ ਆ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੇ ਇਹੀ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਲਿਸਨ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਸੀ ਕਹਿਤਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਦੀ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਦੇ ਕਹੇ ਸ਼ਬਦ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਦਿੱਤਾ FM ਤੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਹਿੰਦੀ ਸਾਡੀ ਮਾਸੀ ਮਾਸੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਦੂਜੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿੰਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਿਰੋਧ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂ ਸੀ ਕਿ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਿਰੋਧ ਸੀ ਜਾਂ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਨੇ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲੇ ਸੀ ਉਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਸੀ ਵਿਰੋਧ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਟੇਜ ਸ਼ੋਅ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਚ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਭਾਸ਼ਾ ਇੱਕ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਿੰਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਹੈ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਰਾਜਾਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਜੋ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਬੋਲੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਮਰਿਆਦਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਭਾਸ਼ਾ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਉੱਪਰ ਕਿ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਰੁਕਿਆ ਕਿ ਹੋਰ ਵਧਿਆ ਇਸ ਗੀਤ ਰਾਹੀਂ ਉਹਦੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਸੋਚਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਗਾਇਕ ਜਾਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਵੀ ਅੱਗੇ ਆਏ ਨੇ ਦੋ ਚਾਰ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਦਲਜੀਤ ਦੋਸਾਂਝ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਹੋਰ ਦੋ ਚਾਰ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਖਮੋਸ਼ ਬੈਠੇ ਅੰਦਰ ਖਾਤੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਪਰ ਵਿਰੋਧ ਹੋ ਕੇ ਉਹਦੇ ਇਸ ਉੱਪਰ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸੋਨੀਆ ਮਾਨ ਸੋਨੀ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਨਿਊਜ਼ 'ਤੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਿਰੋਧ ਕਾਫੀ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਕੋਵਿਡ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਿਰੋਧ ਦਾ ਅਸਲ ਕਾਰਨ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਸਟੇਜ ਵਿੱਚ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਬੋਲੀ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਸ਼ਬਦ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕਿ ਇੱਕ ਹਿੰਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਜੋ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਲਾਗੂ ਕਰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਹੋਇਆ ਵੇਖੋ ਜੀ ਗੁਰਦਾਸਮਾਨ ਲੈਜੈਂਡ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬੀ ਮਹਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਮਹਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਵੀ ਲੱਚਰਪੁਣਾ ਦੇ ਗਾਣੇ ਨਾਲ ਲਿਖੇ ਹੈ ਨਾ ਕਦੀ ਗਾਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਲਾਈਫ ਮਤਲਬ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਆਇਆ ਆ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਸੀਗਾ ਕਿ ਵੇਖੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਕਈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ US ਕੈਨੇਡਾ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲਵਾ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹੈ ਨਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦੂਜੀਆਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਐਵੇਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਗਈ ਸੀਗੀ ਤੇਲਗੂ ਫਿਲਮ ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ
उत्थे हिंदी दे विच गल करनी पैंदी है जां फिर इंग्लिश च गल करनी पैंदी है और बहुत सारे लोकी ने जिन्हां नूं इंग्लिश बोलनी भी नहीं आउंदी है ना अपने पंजाब च ते खास करके है और क्योंकि आपां ज़्यादातर ये नहीं है भी आपां पढ़े लिखे नहीं है पढ़े लिखे जरूर हाँ बट आपां घर दे विच कदी गल ही नहीं करते है ना आपां पंजाबी च गल करते हैं ज़्यादातर इस तरीके ना हर एक स्टेट की अपनी लैंग्वेज है केरला चल जाओ तुम केरला ज़्यादातर मलयालम के गल करे मलयालम सानू पल्ले नहीं पाऊगी साढ़े उत्तों नहीं निकल जूगी उत्थे जे तुहानू मलयालम नहीं आती दे वो कम्यूनीकेट करते इंग्लिश कम्यूनीकेट हूँ आप कह लेंगे वह भी तो अपने देश ही रेंदे है हूँ हर एक स्टेट की अपनी अपनी भाषा आ हूँ हिंदी नू एक कॉमन लैंग्वेज समझा जाता है लाइक हिंदी सारे नू आउंदी होगी बिकॉज एज सच हिंदी फिल्मा वेखदे आ आपां बचपन तो ही हिंदी फिल्मा वेखदे आए हैं और हिंदी फिल्मा ऑल ओवर इंडिया दे विच रिलीज़ हुंदियां ने बॉलीवुड नू असीं मानदे हैं कि हाँ साडे देश दे विच हिंदी फिल्मा देखदे आ बाकी पंजाबी हर एक अपनी अपनी स्टेट की फिल्म हुंदी आ सो मैनू ये लगता है भी गुरदास मान जी का यह कहना सीगा कि पंजाबी पंजाब दी बोली है ठीक है इस चीज़ को मैं भी सपोर्ट करती हूँ इनफैक्ट मैं पिछले जलियांवाले बाग दे विच पंजाबी नहीं लिखी गई इंग्लिश ते हिंदी लिखी गई और उस चीज़ का मैं विरोध किया सीगा कि पंजाब दे विच पंजाबी दे विच लिखिया होना चाहिए आ सब कुछ बट जो आप बाहर कितने ट्रैवल करते हैं उदो फिर आप कि लैंग्वेज यूज़ करिए पंजाबी नहीं पल्ले पैंदी सारिआं नूं अच्छा मैं भाषा ते आऊंगा हुण सवाल है कि विरोध होया कि उस गुरदास मान का कि स्टेज ते बोले गए शब्दों करके कि हिंदी भाषा नूं लैके ज़्यादा विरोध होया सी वेखो जी मेरी गल सुनो सारिया ने मैनुपलेट करतियां सारिया चीज़ा कोई भाषा नूं लेके बोलना शुरू हो गया और कोई उन्हां दी गल नूं गाल मैं कहनी हाँ भी ठीक आ वो गुस्से दे विच उन्हां दे कोलों निकली वो गलत गल नहीं कढ़नी चाहिए ऑन द स्टेज इज़ अ वेरी रिस्पैक्टफुल परसन बट जो उन्होंने एक अपनी हुण वीडियो दे विच दर्शाया भी जो कोई बंदा प्रवोक कर दिंदा है किसी नूं इन्नी हद तक प्रवोक कर दिंदा तुहाडे मूँह दे विचों निकल आंदा है गुस्से ना वो कोई रब त नहीं आ असी सारे इंसान हाँ मैं भी इंसान हाँ तुम भी तुम कोई गले तुम कोई प्रवोक करूगा तुम मूँह चो निकल ही आता आ कि की गल मैनू ये दसो पूरे पंजाब दे विच कोई गाल नहीं कढ़दा कढ़दे ही है बट तुसी किसी बंदे दे पिछे ही पै जांदे हो हद तो कि अच्छा बाकी गल मैनू ये लगता है कि उन्होंने पिछे इस करके लोग पै जांदे है भी वो साईं जी ते मत्था टेकन लई जांदे ने है ना भी गुरु सिख हो के मैनू एक गल दसो पंजाब की जिहड़ी धरती है गुरुआं पीरां की धरती मन्नी गई है पंजाब दे विच इत्थे कोई सारिआं नूं इंडिपेंडेंस आ भी वह जिन्हों मर्जी मान सकता है और साडे गुरु ग्रंथ साहिब दे विच भी यही कहा गया है भी तुसी मतलब जिथे सारे धर्मां दी रिस्पैक्ट करो उत्थे कबीर दी बाणी भी है अपनी गुरु ग्रंथ साहिब जी दे विच साडे गुरु नानक देव जी नूं मुसलमान जिहड़े ने उह पीर मानदे ने ठीक है असी गुरु मानदे हाँ सो ये हर एक दी अपनी इंडिविजुअलिटी है कि वह मतलब किस तरीके दे नाल लवे राइट इत्थे अपने पंजाब च क्रिश्चियन भी रहिंदे ने हिंदू भी रहिंदे ने मुस्लिम भी रहिंदे ने सारे तरह के लोग रहिंदे ने राइट तो फिर आप मतलब किसी इंडिविजुअल बंदे नूं आपां फोर्स नहीं कर सकते भी तू बई तू सिख हाँ तो तू सिख गुरुद्वारे जाके मत्था टेक गुरुद्वारे जे असल रूपी मत्था टेकन की गल करिए गुरु ग्रंथ साहिब जी के अगे मत्था टेकन की गल करिए तो गुरु ग्रंथ साहिब दे विच जो लिखिया है जो साढ़े पी साढ़े गुरुआं ने किया है अज तक तो फिर उस चीज़ के उत्ते भी तो अमल करना चाहिए है कि नहीं करना चाहिए पर गल तंबाकू नूं लैके सेवन नूं लैके आ जांदी भी सिगरटां पीती जांदियां ने उन्होंने सुल्फे सिगरट पिछे नौजवान लगा ले अपनी मेरी गल सुनो किसी ने किसी के मूँह च नहीं पाती सिगरट किसी ने कुछ नहीं कहता यार तुसीं अपने आप पर ध्यान दो तुसीं किन्नी कु गुरु की बाणी मानते हो गुरु तेग बहादुर जी ने पंडितों वास्ते अपना सीस दे दिता सीगा वो हिंदू सीगे तो अज तुसीं हिंदुआं दा भी विरोध करते फिरदे हो जो सारे किते ओ आ गलत ने जी आ सही है वेखो मेरी गल सुनो धर्म ये सिखाउंदा आ इंसान बनने चंगे इंसान बनना सीखो चंगे इंसानियत तो उत्ते कोई धर्म नहीं हुंदा जे तुसी चंगे इंसान नहीं हैगे तुसी किसी भी धर्म के काबिल नहीं हो वह गुरु ग्रंथ साहिब सिखाउंदी है तुसी कदी मुसलमानां दा विरोध करना शुरू कर देंदे हो कदी तुसी हिंदुआं दा विरोध कौन करदा है आ लोकी आ जिहड़े पॉलिटिक्स करदे ने पॉलिटिशियन करदे ने लोकां नूं आपस दे विच कोई किसे तरीके दी मेरे नाल वेखो मेरी गल सुनो मैं बॉम्बे रहिंदी सीगी मेरे थल्लड़े फ्लैट च कोई मुसलमान रह रहा जां नाल दे फ्लैट च मुसलमान रह रहा जां सामने फ्लैट च हिंदू रह रहा सानूं ते आपस च एक दूजे नाल कोई दिक्कत नहीं हुंदी असीं ते बड़ा भाईचारे दे नाल अपने उन्हां दा कोई फैसटिवल आउंदा आ ते उह सानूं कुछ खाण लई दे के जांदे ने साडे घर कोई फैसटिवल आउंदा असीं उन्हां नूं दिंदे साडे विच ते भाईचारा बहुत है राइट और भाईचारा उदों दिखण लई मिलदा जदों वर्ल्ड कप हुंदा आ क्रिकेट मैच हुंदा उदों सारे जणे इकट्ठे बह जांदे ने और इंडिया वास्ते सपोर्ट करदे ने उदों कोई धर्मवाद नहीं आउंदा उदों एक अपने देश वास्ते लड़न दी गल आउंदी आ है ना
अच्छा गुरदास मान साहब ने माफ़ी नहीं मंगी हुण तक, लगता भी जे माफ़ी मंग लेंदे मुद्दा जिहड़ा हैगा उह सुलझ जाणा सी, उह माफ़ी ना मंगण करके उह मुद्दा होर उलझदा गया ते विरोध होण लग पिया। कादी माफ़ी मंगण जो उन्होंने स्टेज तो शब्द कहे सी। वेखो मेरी गल सुनो, उन्होंने जो स्टेज तो शब्द कहे सीगे आपां उहनां नूं इन्ना वड्डा मुद्दा, मैं मानदी हाँ भी उह गलत सीगा, उह उहनां दे कोलों गुस्से दे विच निकल गया, ठीक आ फाइन, उन्होंने माफ़ी मंगी आई बिलीव सो कि मैनूं पिछे किसी ने दस्सिया सीगा, उन्होंने कहा भी हाँ मैनूं माफ़ कर दो, मेरे मूँह चों गलत शब्दावली निकल गई सी। यार उह रब थोड़ा ने, इंसान आ, इंसान नूं प्रवोक करोगे तो मूँह चो निकलूगा ना, तुसीं उहनूं रब ना ना मना दो। तो इस करके गल्लां दे उत्ते मैनूं नहीं लगता भी इन्ना ज़्यादा किसी के पिछे पै जाना चाहिए, जिन्हें सारी जिंदगी पंजाबी महा बोली वास्ते दे दित्ती, वो गाणियां वास्ते दे दित्ती, उहदे खिलाफ़ तुसीं इन्ने वड्डे वड्डे मोर्चे ला लो, दिस इज़ नॉट गुड। इंडस्ट्री लोग नाल हैगे ने कि दबी जबान दे विच नाल तां हैगे ने पर सामने नहीं आना चाहुंदे। देखो मेरी गल सुनो, मैनू नहीं पता भी कौन नाल है कौन नहीं है, ठीक है। नहीं गुरदास मान नूं उस तो पहले सपोर्ट सारे करते थे, हर एक फिल्मों के भी गुरदास मान का नाम, स्टेजों भी गुरदास मान का जिक्र, हर जगह गुरदास मान होंदे सन, पर उस तों बाद कोई दबी जबान भी नहीं बोला गुरदास मान के हक में, कुछ जनों नूं छड्ड के इंडस्ट्री चों। वेखो मेरी तो जमीर जिहड़ी है ना वो हजे मरी नहीं गई, जागती है, ठीक है। मैं तो मैनू कोई लोग कह दें जी ए स्टैंड नहीं रखती जां फिर ए दोगली है, जो मर्जी बोली जा मैनू कोई फर्क नहीं पैंदा, जिहड़ा बंदा मैनू सही लगता मैं वो तत् नू रख के उहदे उत्ते बोल देनी है भी हाँ मैनू ये बंदा सही लगता है, तो अज मैनू गुरदास मान बाई सही लग रहे और ठीक लगते ने, वो रब नहीं गए, जो कोई रब रब तो कोई भी नहीं गा, रब तो किसी ने वेखे ही नहीं, राइट। तो इस करके सारिया गल् बेबुनियादी ने, एवें किसी का इन्ना ज़्यादा विरोध नहीं करना चाहिए, ठीक है। और हर एक रिलीजन फ्रीडम आ, ठीक है, पंजाब दे विच हर एक धर्म के लोग रहिंदे ने, हर किसी दे रिलीजन नूं रिस्पैक्ट करनी चाहिए आ, हर एक दी अपनी मर्जी आ भी उन्हें किन्नू मनना किन्नू नहीं मनना, ठीक है। असी किसी नूं किसी दे हक तो नहीं खो सकते, डेमोक्रेटिक कंट्री आ, रिलीजन फ्रीडम होना चाहिए आ। तुसी मनदे हो कि भारत में एक भाषा हिंदी होनी चाहिए है जो लागू होनी चाहिए पूरे देश में भाषा हिंदी? देखो मेरी गल सुनो, एक कॉमन लैंगुएज आ, ठीक है, जिदे विच तुहाडियां बॉलीवुड फिल्मां भी बनदियां आ, तुसी उन्हां नकारत नहीं ना सकदे, फिल्मां तो सारे ही वेखदे है कि नहीं वेखदे, मैनूं इह दस्सो, बॉलीवुड फिल्म सारे ऑल ओवर इंडिया रिलीज़ हुंदी आ, सारे वेंदे आ, असी भी वेंदे आ। हुण पंजाबी फिल्म कल्ली पंजाब च क्यों रिलीज़ हुंदी है जां कैनेडा उत्थे किते रिलीज़ क्यों हुंदी है, क्योंकि पंजाबी लैंग्वेज जिन्नू जिन्नू आउंदी उही वेखूगा ना, हुण पंजाबी फिल्म जाके हैदराबाद च क्यों नहीं रिलीज़ हुंदी, जां तेलुगू फिल्म इत्थे क्यों नहीं रिलीज़ हुंदी, इत्थे हुंदियां ते डब करके हुंदियां क्योंकि आपां नूं उहनां दी लैंग्वेज नहीं समझ लगेगी। इह ते कॉमन सेंस दी गल है, जिहड़ी बंद मैनूं इह नहीं समझ लगदी भी इंटलैक्ट कित्थे गया लोकां दा, इह ते समझण दी लोड़ है भी मैं की कहां, इट इज़ नो कमेंट्स। अच्छा भाषा पंजाबी जो पंजाबी सूबा बनिया सी, भाषा के आधार पर चर्चा छिड़ी सी, उदों भी पंजाबी सूबा अलग होना चाहिए, भाषा अलग होनी चाहिए है, उसनों कितने रखोगे? तो हिंदी भाषा जो पूरे देश में जो अमित शाह की स्टेटमेंट आ जाती कि पूरे देश में हिंदी भाषा लागू होनी चाहिए है, पंजाबी सूबा तो हिंदी भाषा फिर कितने रखोगे दोनों? देखो मेरी गल सुनो, पंजाब दे विच पंजाबी होनी चाहिए है हर किते, मेरी ये मांग है, मैं तो लड़ती रहनी इस चीज़ वास्ते क्योंकि मेरी पंजाबी महा बोली आ, मैं उन्हें सपोर्ट करती हाँ, और मैं तो इनफैक्ट बॉम्बे जाके भी पंजाबी ही गल करती सी कि पल्ले पवे तो ना पवे, बिकॉज आई रिप्रजेंट पंजाब, ठीक है, एंड आई लव टू स्पीक पंजाबी, ये की है ना, नहीं सानू इंग्लिश, इंग्लिश जरूर सानू आती होगी, आप कॉन्वेंट स्कूलों पढ़े हाँ भी, आप नहीं कम्युनीकेट करते इंग्लिश, आप प्राउड करते हैं सानू नहीं आती तो नहीं नहीं आती, ठीक है, आप जिवें है उवें है। बाकी दूजी गल जी हिंदू राष्ट्र वाली आ जां अमित शाह दे उहदे मैं खिलाफ हाँ, क्योंकि ये जड़ा इंडिया है कला हिंदुओं का तो है नहीं, इतने सारे धर्म के लोग रेंदे आ, इतने सारे तरीके के लोग रेंदे आ, सो सारे मैनू लगता है भी सारे इक्वली रिस्पैक्ट मिलनी चाहिए। तुसी मंदे हो कि हिंदी मासी भाषा साडी? वेखो मैनू नहीं पता भी मासी कौन आ भूआ कौन आ, गुरदास मान दे शब्द ने यही गुरदास मान, लिसन मेरी गल सुनो, उन्होंने कहता होगा, ठीक है, मासी कहता होगा क्योंकि हिंदी सारे कितने बोली जाती है, कहता होगा पंजाबी तो हिंदी जो आप पढ़, मैं तुम्हें सही गल दसा, मैं स्कूल पढ़ती सी, मैनू पंजाबी मेरे सब तो ज़्यादा मार्क्स आते ही, हिंदी मेरे कभी नहीं आए क्योंकि मैनू मात्रा मूत्रा चंद्र बिंदु समझ नहीं लगी अज तक, मैं तुम्हें सीधी गल दसा। हूँ ठीक आ, और नाल मिलती जुलती जी मम्मा उन्हों का मिलती जुलती जी हैगी, इस करके उन्होंने मासी कह दिता होगा, सो इस कि वही गल है यह जी, मतलब नहीं सारी गल सुनिए साढ़े ना मौजूद साहब सोनिया मान, भाषा को लैके जो भी चर्चा छिड़ी इस देश के विच पंजाबी सूबा भी भाषा के आधार पर बनिया, प्रोटेस्ट किया गया, कई उत्थे व्यक्ति शहीद भी हो गए सर, भाषा एक यहोजी चीज़ है, दूसरे कंट्री जाने जिमें इन्होंने जिक्र किया कि अपने पंजाब के बच्चे जो आइलैट्स करते हैं इंग्लिश सीख के बाहर जाते हैं, पर हिंदी भाषा जो पूरे देश में लागू हो सकती है।